हाउ आर यू, आप लोग कैसे हो। तो टेक्निकल हिंदी आ रहे में आपको फिर से एक बार लेकर वीडियो आ चुके हैं। चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोग वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी M20 को और ओप्पो A3s में देखते हैं कौन अच्छा है तो क्वालिटी। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फ्लिपकार्ट के होम पे स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो चलते हैं यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि सैमसंग गैलेक्सी M20 अच्छा है कि ओप्पो A3s है। तो चलते हैं पहले हम लोग सर्च कर लेते हैं सैमसंग M20 फ़ोन। तो हम लोग सर्च कर लेते हैं। तो सर्च करने के बाद में हम लोगों को ये वाला फ़ोन है, ये देख लीजिए क्या गजब फ़ोन है। तो इसमें हम लोग देखते हैं इसमें फिंगरप्रिंट है या नहीं है। पहले हम लोग देखेंगे इसमें फिंगरप्रिंट है या नहीं है। तो स्क्रॉल डाउन करेंगे हम लोग देखने के लिए फिंगरप्रिंट है या नहीं है। स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर लिख रहा है 4 GB रैम, हाईलाइट में लिख रहा है 4 GB रैम और 64 GB रोम और एक्सप्लेंडेड बल्ब ऑप्टेट 512। मतलब इसमें 4 GB रैम देगा तो इसमें आसानी से आप लोग PUBG चला सकते हैं। और इसमें 64 GB तक रोम देगा। तो इस आप लोगों को बहुत अच्छा है इसमें दे रहा है। और इसमें 512 GB तक लगाने का दे रहा है मेमोरी। उसके बाद आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो नेक्स्ट पॉइंट दे रहा है 6.4 इंच का फुल HD डिस्प्ले है। तो इसमें ओप्पो का है 6.2 इंच HD डिस्प्ले। और इसका कैमरा दे रहा है 25 MP प्लस 5 MP प्लस 8 MP। रियर कैमरा है बैक साइड वाला दे रहा है 25, 5 और 8, मतलब 3 कैमरा मिलेगा। तो जिसमें एक 25 का, एक 5 का, एक 8 का। और फ्रंट कैमरा है 25 MP का। और इसका बैटरी बैकअप दे रहा है 4000 mAh का। तो वो खास नहीं है। और ये 9610 प्रोसेसर है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, मतलब इसमें फूटने वाला नहीं है डिस्प्ले। तो चलते हैं अब हम लोग बात करेंगे ओप्पो A3s के बारे में। तो हम लोग ओप्पो A3s को सर्च कर लेते हैं। तो ओप्पो A3s सर्च करने के बाद हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और हम लोग लेंगे 464 वाले। तो हम लोग आ गए हैं 464 वाले पे। तो ये देख लीजिए 464 में इसमें है रैम। तो इसका दाम है 15,000 और उसका था 12,000 कुछ। इसका दाम है पूरा 15,000। तो इसको हम लोग देख लेते हैं हाईलाइट में। तो इसको हाईलाइट में हम लोग देखते हैं। तो हम लोग इसको हाईलाइट में देख लेते हैं। तो हाईलाइट में इसका दे रहा है 4 GB रैम है, 64 GB रोम है और इसमें 256 GB तक लगा सकते हैं। और उसमें दे रहा था 512 GB। तो और इसका देख ले हैं डिस्प्ले इंच क्या है नेक्स्ट पॉइंट। तो इसका डिस्प्ले इंच है 6.2 इंच HD डिस्प्ले है। और इसका रियर कैमरा है 13 MP प्लस 2 MP। तो मतलब इसमें 2 ही कैमरा मिलेगा, रियर वाला उसमें 3 कैमरा मिल रहा था। और आगे का 8 MP का फ्रंट कैमरा है। और इसका बैटरी बैकअप है 4230, मतलब उससे भी ज़्यादा है। सैमसंग M20 से भी ज़्यादा बैटरी इसमें बैकअप है इसमें है। और ये स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है, मतलब ये सबसे अच्छा क्वालिटी वाला मोबाइल है। तो इसका फ़ोटो देख लीजिए, आप लोग को ऐसा ही फ़ोटो आएगा। तो अब हम लोग विचार करने वाले हैं कि कौन सा मोबाइल लेने वाले। तो हम लोग तो यूज़ करते हैं ओप्पो A3s, मतलब यही यूज़ करते हैं। मेरे पास फिंगरप्रिंट वाला भी नहीं है तो हम लोग यही यूज़ करते हैं। तो आप लोगों को मन है कौन सा मोबाइल ले। तो मेरे ख्याल से तो ओप्पो A3s ही अच्छा रहेगा, क्योंकि स्नैपड्रैगन का मोबाइल है, मतलब सबसे क्वालिटी में सबसे बेस्ट आता है। तो आप लोगों को हम सलाह देंगे कि यही आप लोग मोबाइल लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। कैसा लगा मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और लाइक कर देना भाई प्लीज़। बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। जितना मेहनत मैं वीडियो बनाता हूँ लेकिन उतना व्यू मेरे को नहीं मिल पाता है। तो प्लीज़ भाई लाइक कर देना और कमेंट करना ना ज़रूर ना भूलना। चलते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में। तब के लिए जय बाय बाय फ्रेंड्स।